वेलकम फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं कोडिस्टार डीएक्स सिरप के बारे में। इसकी संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी, जैसे कि इसके यूज, डोज, बेनिफिट और साइड इफेक्ट के बारे में। अगर आपको सर्दी खांसी से जुड़ी कोई समस्या है तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। कोडिस्टार डीएक्स एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है, जिसमें कॉम्बिनेशन है क्लोरोफेनेरामिन 4 mg, डेक्स्ट्रोमेथाफेन 10 mg होता है और इस सिरप को मैनकाइंड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। आइए आप जान लेते हैं इस सिरप के उपयोग के बारे में। इस सिरप का उपयोग मुख्य रूप से सूखी खांसी के लक्षणों में किया जाता है, जैसे कि गले में खराश, नाक बहना, आंखों से पानी आना, छींक आना और गंभीर सूखी खांसी को खत्म करने के लिए इस सिरप का यूज किया जाता है। अगर आपको सूखी खांसी या इनसे जुड़ी कोई भी समस्या है तो आप इस सिरप का यूज कर सकते हैं। आइए आप जान लेते हैं इस सिरप के कुछ नॉर्मल से साइड इफेक्ट के बारे में। इस सिरप के कुछ नॉर्मल से साइड इफेक्ट नजर आते हैं, जैसे कि दस्त, नींद आना जैसी कुछ समस्याएं नजर आ सकती हैं। अगर आपको ये समस्याएं नजर आएं या बढ़ जाएं तो आप अपने डॉक्टर से तुरंत संपर्क करें। आइए आप जान लेते हैं इस सिरप की डोज के बारे में। इस सिरप की डोज वैसे तो आप अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार लें, और इस सिरप की डोज 6 साल से 12 साल के उम्र के बच्चों को 5 ml और 12 साल से ऊपर के उम्र के बच्चों को आप 10 ml सुबह शाम खाना खाने के बाद गर्म पानी से दे सकते हैं। आइए आप जान लेते हैं इस सिरप की कुछ सावधानियों के बारे में। इस सिरप को प्रेग्नेंट लेडी या स्तनपान कराने वाली लेडी यूज कर रही है तो इसे यूज करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य ले लें। और अगर आपको लीवर या किडनी में किसी भी प्रकार की कोई समस्या है तो इस सिरप का यूज करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य ले लें और अल्कोहल लेते समय इस सिरप का यूज ना करें। आइए आप जान लेते हैं इस सिरप की MRP के बारे में। इस सिरप की 50 ml सिरप की MRP है 58 रुपये और 100 ml सिरप की MRP है 90 रुपये। यह आपको हर मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा। आशा करता हूँ आपको कोडिस्टार डीएक्स सिरप की संपूर्ण जानकारी मिल गई होगी। अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, कमेंट, शेयर करें। मेडिसिन नॉलेज से जुड़ी वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।